आज 3 गाड़ी को एक साथ गिरा कर देखते हैं। अरे ये तो पापड़ हो गया। 5 गाड़ी को फेंक कर देखते हैं। ये तो गया। 8 गाड़ी का नीचे से गिरा कर देखते हैं। ये तो चूर चूर हो गया। 10 गाड़ी को फेंक कर देखते हैं। इस गाड़ी टूट गया। अब 21 गाड़ी को फेंक कर देखते हैं। ये हो तो गया। आखिरी 31 बार फेंक कर देख। मेरा ख्याल से इस गाड़ी टूटेंगे नहीं, लेकिन उससे पहले बड़ा बड़ा सेलिब्रेट को सभी लाइक करते हैं, लेकिन आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करो। अरे बाप रे बाप, इस गाड़ी तो भुजिया होकर ब्लास्ट हो गया।